Okay, so hello. Oh, sorry. I mean, I got a good news and a bad news, and there's another problem that I can mention the good one, but I can't mention the bad one because you know, मैं नहीं चाहता कि अपने weak points and blah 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 सब मैं बताऊँ. I should share it here, but I just don't want. Not right now because मैं नहीं चाहता कि अभी कोई और सुने and I don't want to be exposed. So anyway, I'm not literally happy. It's again around 1:30 in the morning. So it's my usual time to make a recording. Actually मुझे अच्छा लगता है ऐसे इस टाइम अकेले आ जाना अपनी रूफटॉप पे and sometimes I just do listen to songs and obviously जब songs वगैरह सुन रहा होता हूँ so माइंड में थॉट्स वगैरह आती हैं so मैं सोचता हूँ कि let me just share it. So anyway, the good news is finally after you can say कि after कितना टाइम हो गया ऐसे या around 2 years कह सकते हो, पर 2 years बाद मेरी इतनी कह सकते रिक्वेस्ट वगैरह के बाद जाके फाइनली मेरा लैपटॉप आ गया फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह एंड अभी अच्छा गया I wasn't expecting that कि ऐसा आएगा बट जितना एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा अच्छा आ गया. सो वही ना मैंने बताया था ना लास्ट वीडियो में कि ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए. सो आई वाज़न्ट एक्सपेक्टिंग दैट मच, सो इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा खुश हूँ बिकॉज एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा मिला. सो एनीवे, I got my first ever new laptop and actually आज नहीं लाया. It's been 4 days I guess. Yeah. And चलो गुड न्यूज़ तो ये होगी, लैपटॉप आ गया. टू बी ऑनेस्ट मैंने अभी तक खोल के उसे देखा भी नहीं कैसा है क्या है यार. वो है अभी ना क्या नाम है, टच वाला. एंड टू बी ऑनेस्ट फॉर मी इट्स माई फर्स्ट टाइम कि मैं ऐसा टच वाला लैपटॉप यूज़ करूँगा. सो आई वाज एक्साइटेड कि मैं यूज़ वगैरह करूँ, बट आई वाज बिजी अ लॉट इन लास्ट कपल ऑफ डेज बिकॉज कुछ है जो I cannot just share it with you guys. With my future, maybe in future I will जब वो successfully हो जाएगा, but not right now. And also it's not related to me, not directly to me. So मैं थोड़ा busy था अपने elder brother के साथ, थोड़ा उनके साथ बाहर वगैरह गया हुआ था. not for fun, कुछ काम वगैरह थे उनके, so वो सारा वगैरह करने गया था. एंड दैट्स वाई कोई लास्ट 4 days से मैं बिज़ी हूँ, एक्सट्रीमली बिज़ी हूँ टू बी ऑनेस्ट. एंड वन मोर थिंग कि पता नहीं आज मैं कल से ही मेरा ना मूड बहुत ऑफ था, बट आज मेरा वो कहते हैं ना कि पहले अंदर ही अंदर मूड ऑफ था, बाहर से दिख नहीं रहा था. बट आज लिटरली बाहर से भी मैं ख़ुद को रोक ही नहीं पा रहा कि शो ना करूँ, किसी को फील ना हो किसी को. बट आई कैन नॉट जस्ट स्टॉप माई सेल्फ. एंड सब फील कर ही रहे हैं इससे ऐसा कि यार इसका मूड क्यों ऑफ है, क्या हुआ है भाई. एंड जब आपका मूड ऑफ होता है दैन देयर इज़ नो वन, एंड जब किसी और का होता है दैन यू आर ऑलवेज देयर फॉर देम. सो आई फील दैट डिफरेंस एंड that's the reality and that's what I have to face. मैं नहीं कहता कि भाई मैं अच्छा हूँ तो अगला भी मेरे साथ अच्छा ही होना चाहिए. भाई वो अपनी जगह, मैं अपनी जगह हूँ, सो डजंट मैटर. एनीवे, सो गुड न्यूज़ बता दी, बैड न्यूज़ नहीं बताई, बट बैड न्यूज़ का इम्पैक्ट बता दिया. इतनी बैड न्यूज़ तो नहीं है, बैड न्यूज़ है ही नहीं, बस थोड़ा ना ऐसे ही फील हो रहा है जी. है तो अच्छी न्यूज़, बट थक वगैरह गया ना 4 days लगातार. लिटरली सुबह उठता हूँ एंड ब्रेकफास्ट किया. आज तो लिटरली ब्रेकफास्ट भी नहीं किया, ऐसे ही निकल गए. एंड काम वगैरह करके रात को अराउंड 10 o'clock घर आना. सो इट्स नॉट ए हार्ड थिंग टू डू.
आई मीन नॉट एन ईजी थिंग, सॉरी क्या कह रहा हूँ। एक वही ना, मर्द है ना, क्या कर सकते हैं। आसान चीज़ भी हो तो खैर क्या किया जा सकता है। एनीवे दैट्स इट। कुछ और भी है मैं शेयर करता हूँ।